अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम अहबाब खैर आफ़ियत से होंगे। पेश खिदमत है एक नया व्लॉग। हमारे वालिद साहब के एक दोस्त ने 20-23 मुर्गियाँ जो हैं वो वालिद साहब को दी हैं और उनके पास रखने के लिए जगह नहीं थी, तो उन्होंने कहा कि आपके पास काफ़ी जगह है तो यहाँ रखें। तो वालिद साहब ने वो मंगवाई और उनके लिए हम स्पेशल खुड्डा तैयार कर रहे हैं। आइए आपको दिखाते हैं। ये हैं जामन की लकड़ियाँ और इनको काट के फिर छत के ऊपर डालेंगे और उसके ऊपर डालेंगे फिर मूंज। आओ जी, माशाल्लाह ये नया खुड्डा बन रहा है। 20-25 मुर्गियाँ जो नई आई हैं इंशाल्लाह उनकी आपको ज़ियारत कराएंगे। पीछे थी भाई मिस्त्री साहब, ये उनके लिए खुड्डा तैयार किया जा रहा है। और अभी इसके ऊपर डाली हैं लकड़ियाँ, नीचे बांस वगैरह डाल के, ऊपर खुश्क और ताज़ा लकड़ियाँ डाल के इसके ऊपर डाला जाएगा पलाल। ये 2 मिस्त्री हैं जो ये काम करने वाले हैं। चलो भाई इवें करो, ओके हो गया। तो अगला काम ये है कि इंदे तो सकना पलाल सराय की पलाल आदन उर्दू में पता नहीं क्या कहते हैं। उर्दू में क्या कहते हैं भाई? पता नहीं। चलो बहरहाल वो सर्च करके बता देंगे। ठीक है जी। हाँ, ये एक जो है ना, इसने अभी अंडे के लिए जगह तलाश करना शुरू कर दी है। अभी अंडे के लिए भी जगह बनाएंगे इंशाल्लाह, सफाई मफाई करके अंदर भूसा वगैरह डाल के नरम जगह बनाएंगे ताकि आराम से अंडे दे सकें। और माशाल्लाह बहुत सारी मुर्गियां हैं, 20-25 हैं। अभी आपको हम नहीं दिखाते, बाद में इंशाल्लाह दिखाएंगे। जब ये बन जाएगा, सफाई कर लेंगे तो फिर इसकी ज़ियारत कराएंगे। चल भाई इधर आओ, इधर आओ, सलाम करो। चलो नहीं करना। मूंज लेके आ चुके हैं बच्चे और ये सब्ज़ी मंडी हमारे करीब है, वहाँ सब्ज़ियाँ आती है ना टोकरियों में पैक होके, तो उसके नीचे ये रखा जाता है। नरम होता है ना, ख़ास तौर टमाटर, सेब वगैरह जो नरम फ्रूट या सब्ज़ियाँ होती हैं उनके नीचे। तो ये अभी थोड़ा सा लाए हैं, ये डालेंगे। इसके बाद एक बोरा और लाएंगे भर के, तो अच्छी तरह इसके ऊपर डालेंगे ताकि अंदर जो है गर्मी खूब पैदा हो जाए, क्योंकि सर्दियाँ बहुत आ रही हैं। ये वो पिंजरा है जिसके अंदर मुर्गियों को बंद करके लाए थे, 25 मुर्गियाँ। काफ़ी बड़ा पिंजरा है और ये हज़रत यहाँ आराम फरमा है पिंजरे के ऊपर। ये भी अभी 2 हफ्ते इसकी उम्र है। माशाल्लाह बकरियों ने 6 बच्चे दिए। इंशाल्लाह वो सारे आपको दिखाएंगे। हेलो हेलो, उड़ जाओ भाई। अस्सलाम वालेकुम। चल चल भाई, अभी ला शाबाश। दरवाज़ा खोल भाई। जी जी, इधर आओ, इधर आओ। शाबाश। ये जी मूंज ले आए हैं, मूंज उर्दू में इसको कहते हैं मूंज। ये जो मुंजी होती है ना, चावल की फसल, उससे निकलता है ये खाली भूसा, इसको मूंज कहते हैं। ये ऊपर डाल के इसके ऊपर डालेंगे पैनाफ्लेक्स या कोई चादर वगैरह डाल के ढक के अच्छी तरह से, फिर ऊपर मिट्टी डालेंगे और ऊपर लिपाई करेंगे। दीवारों को भी अच्छी तरह से लिपाई करेंगे और छत को भी। ये गर्म भी हो जाएगी और महफूज भी हो जाएगी। उतने चढ़ता ले छत सटे सी हाली बनी को नहीं, तो पहले तो चढ़िया नहीं। और यही जो है ना इंशाल्लाह अंदर डालेंगे, जो अंडे देने के लिए जगह बनाएंगे उसमें भी यही रखेंगे। इसके ऊपर मुर्गी बैठेगी तो ये नरम भी होता है और मज़बूत भी होता है। माशाल्लाह जी, मूंज डाल दी है ऊपर बेहतरीन करके, बराबर करके, मज़ेदार।
और ये पूरी तरह से अब गर्म हो जाएगी, हीटर बन जाएगी। हर तरफ से कवर कर दिया है और ये बनाया उसके लिए रास्ता, क्योंकि एक बकरी है हमारी, उसको कहते हैं रानी, वो भी इधर रहती है मुर्गियों के साथ, बाकी बकरियों से वो डरती है। तो अंदर से आप देख लें, बेहतरीन कवर हो गया है, थोड़ी सी जगह रह गई है। बेदा भी भाई वो था, थोड़ी सी जगह रह गई है जहाँ से रोशनी आ रही है। अब इसको मुकम्मल कवर करना है ताकि रोशनी भी अंदर ना आए। फिर इसके ऊपर तरपाल डाल के लिपाई करेंगे इंशाल्लाह। मूंज डालने के बाद अब ये एक बहुत बड़ा बोरा है और इसको हम काटेंगे तो ये तकरीबन खुड्डे के बराबर हो जाएगा। काफ़ी बड़ा है, इसको काट के फिर सीधा करके दो तरफ से काटेंगे और दो तरफ से छोड़ देंगे। तो सीधा करने के बाद फिर इसको ऊपर डालेंगे और थोड़ा सा फटा भी हुआ है, इसको ठीक करके बाकी इंशाल्लाह फिर ऊपर लिपाई करेंगे मिट्टी की। और उसके बाद लिपाई करेंगे और लिपाई के लिए फिर यहाँ से मिट्टी हम जमा कर रहे हैं। ये मिट्टी अच्छी है और लेकिन इस पे चूँकि ये जब मलबा गिराया गया था तो वो ईंटों के टुकड़े सारे अंदर चले गए हैं, मिट्टी के अंदर मिक्स हो गए हैं। तो पहले वो निकाल के मिट्टी को साफ़ करके रेडी में भर के फिर आगे जाके हम इसका गारा बनाएंगे पानी वगैरह डाल के, और गारा बनाने के बाद फिर उसकी लिपाई करेंगे इंशाल्लाह बेहतरीन किस्म की। शाबाश। यहाँ से मिट्टी भर रहे हैं ताज़ा साफ़ सुथरी बेहतरीन किस्म की, और इसको फिर डालेंगे उस छत के ऊपर, और ऊपर जो है ना पानी वगैरह मार के बेहतरीन लिपाई हो जाएगी मज़ेदार। अभी ये तकरीबन भरने वाली है और ये हमारे अपने ही बच्चे हैं मदरसे के। दो तो मेरे भांजे हैं, एक कज़न है, एक भांजा है और एक गांव का है लड़का। तो ये पढ़ते हैं यहाँ पे। जुमे का दिन होता है तो फिर इनको थोड़ा सा इनकी सर्विस भी हो जाती है और सर्दी भी भाग जाती है और काम भी हो जाता है। और अल्हम्दुलिल्लाह खुशी से करते हैं, किसी को ये फोर्स नहीं किया जाता कि ये ज़रूरी करना है और नहीं करना। तो जो खुशी से करता है उसे हम बुला लेते हैं, जो कहता है कि नहीं करना खेलना है उसे फिर हम छोड़ देते हैं, भाई जो खेलो कोई मसला नहीं है। सीधा करो, लोड ना मारो है। ये तरपाल ऊपर डालेंगे, एक ही तरपाल पूरा हो जाएगा तो ठीक, नहीं तो फिर टुकड़े टुकड़े। इन्हें तलो कर, इन लकड़ी ने तलो कर, तलो सुरका ए बे लकड़े दे। ओ बेदे तलो कर। हाँ ये बेहतरीन। परते रला परते कोंड दे वो थी ए रला में थोड़ा आगे चढ़। हाँ थोड़ा जाई में तमाम जोर ना देवी को ना। चलो पर चिकन से मैं सीधा करें। हाँ जी ये बेहतरीन हो गया जी। बकाया जो है ये हुकूमत रहीम यार ख़ान, हुकूमत रहीम यार ख़ान जो बकाया जो है वो कवर करेगी। सीधा कर। चलो ए भाई ओ चाव जरा पे गारा बनाया जा रहा है। इसमें डालेंगे भूसा ताकि ये हो जाए मजबूत। भूसा डाल के इसके अंदर मजबूत हो जाएगा और फिर जो खुड्डा बनाया है उसके ऊपर लिपाई करेंगे।
फिर गया पानी वाला अहमदा पे से अहमदा पे जी हाँ वो बेचारे वैसे हाँ सही नजरता रहे को पानी वाला आगे रख रख जोड़ा कान कपड़े ना तेरा मैं क्या करे तो ऐसे क्या कर इतना लोग मार के ना बात फेंकती है तो मोल की क्या है शाबाश भाई झाड़ू लो ले वाली भी आए जी हाँ बिठवाया करे तो कौन पता पर मुर्गा खरगोश ये क्या है ये गारा है गारा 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 ये क्या है दमदानी घाट ठीक है पानी जा सकता थोड़ा पतला कर पापा पापा अरे जीवा को कौन कटी गली डब्बा रोटी पड़ती भी डब्बा रोटी डबल रोटी बंद करो है फिर हाथ लिया है शाबाश करो भाई शाबाश करो ये भाई मोल सामा है ना था अच्छा और हुक्म ये मिस्त्री का काम करेंगे कोठी में दे छतों पे दे हाथ आ भाई ये वाली मौलवी सामा साहब बनाई है बटेरे बस अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली ये खुड्डा तैयार हो गया है बेहतरीन किस्म का और ऊपर लिपाई शिपाई कर दिए मूंज डाल के ऊपर जो आपको मैंने दिखाया था शुरू में कि तरपाल वगैरह डाले थे फिर उसके ऊपर गारा लगा के अभी बंद कर दिया है। अभी इसके ऊपर शापर लगाना है ताकि बारिशों में क्योंकि इसके अंदर पड़ गए खड्डे जल्दी में बनाया तो खड्डों में पानी रुक जाएगा। जब ऊपर शापर डाल देंगे ना तो बारिशों में पानी फिर शापर के ऊपर से गुज़र के निकल जाएगा। अभी इसकी लिपाई करनी है लिपाई इंशाल्लाह करेंगे साइडों से ताकि अंदर हवा ना जाए। सर्दी चूँकि आ रही है बहुत ज़्यादा दिसंबर शुरू होने वाला है तो फिर बेहतरीन सर्दी पड़ेगी। अब अंदर भी अंडों के लिए हमने जगह बना दी है। सामने एक जगह बनाई है और एक कोने में और एक इस कोने में और एक वो सामने वाले कोने में कोनों में बना दी हैं क्योंकि रात को इसके अंदर मुर्गियां तो बैठती ही हैं साथ में बकरी भी एक बैठती है तो फिर कोनों में बना दी हैं एक तरफ नहीं बनाई ताकि जानवर आसानी से बैठ सकें। ऊपर भी अल्हम्दुलिल्लाह पूरी तरह से फुल हो गई है। आओ जी कहवा तैयार है। अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह ये सारा काम हो चुका है और अब हम जुमा की तैयारी करके जुमा के लिए जा रहे हैं। हमारे यहाँ जुमा बहुत जल्दी होता है तकरीबन हमारे मोहल्ले में 2 मस्जिदें हैं जो उनमें एक में 1 बजे होता है और दूसरी में 1:15 बजे। तो देहात में वालिद साहब जो पढ़ाने के लिए जाते हैं बाज़ औक़ात वालिद साहब वहाँ बयान शुरू कर रहे होते हैं क्योंकि देहातों में देर से होता है वहाँ बयान शुरू हो रहा होता है और हम जुमा पढ़ के वापस भी आ चुके होते हैं। चाचा के पास देखो देखो नीचे रखो। मिट्ठू मम खिला रहा है कुकू को। नीचे रखो नीचे रख दो खाओ भाई
खाओ भाई खाओ, खाओ भाई खाओ। उसको बुलाओ बुलाओ, आ भाई आजा, बुलाओ बुलाओ, आजा। और कुकू आ रहा है, ये आ रहा है, आ जाओ आ जाओ। बुलाओ बुलाओ। काला को दे दो, काला काला मम खा, दे दो दे दो दे दो, काला को दे दो, काला को, काला को दे दो। खुद खा लिया। खरगोश को नहीं खिलाया, खुद खा लिया। वाह भाई वाह। क्या खा रहे हो? वो भी खा रहे हो? ये खाने की चीज है, ये खाने की चीज है। दिखाओ, इधर दिखाओ, इधर दिखाओ। गोभी खा रही है, कच्ची गोभी, कच्ची गोभी खा रही है। वो आ गया काला, बुलाओ काला, आ काला, बोलो आ काला मम खा। काला क्या खा रहा है? वाह भाई वाह। सबको मौका दो भाई, सबको मौका दो, सबको जगह दो। आजो भी आजो, सारे आजो। अभी इसको रखेंगे अंदर ताकि सबको मौका मिले, क्योंकि बाहर आने से खरगोश डरते हैं। आ जाओ भाई, अब देखोगे। अब देखो जी, माशाल्लाह सबको मौका मिल रहा है, बारी बारी सबको अपनी जगह मिल गई है, माशाल्लाह। ये हैं वो मुर्गियां जो हम लाए हैं। तकरीबन ये 23 मुर्गियां हैं और इसमें 3-4 मुर्गे थे, जिनमें से हमने 2 फ़रोख्त कर दिए क्योंकि ज़्यादा जो है वो लड़ रहे थे, और बाकी अल्हम्दुलिल्लाह मुर्गियां हैं। एक बफ़ ये नज़र आ रहा है, 3 बफ़ हैं टोटल, बाकी 2 अंदर हैं। अभी इनको हमने गली में छोड़ा है घूमने फिरने के लिए। तो ये माशाल्लाह बहुत बेहतरीन है और अच्छी नस्ल की है, और अभी तो अच्छी खासी रौनक लग गई है। उनके लिए जो जगह बनाई थी हमने, वो भी माशाल्लाह काफ़ी बड़ी है। अब जो बकरी के छोटे छोटे बच्चे होते हैं ना, उनको भी हम इनके साथ ही अंदर रात को बंद कर देते हैं, क्योंकि जगह काफ़ी है और ज़्यादा जानवर एक दूसरे के साथ बैठेंगे तो फिर इससे गर्मी भी होगी और सर्दी जो है ना बहुत कम लगेगी। आप देख सकते हैं सुबह सुबह हम सैर कराने के लिए बकरियां और मुर्गियां सारा जो है वो सबको हम बाहर निकालते हैं ताकि खूब घूम फिर लें, क्योंकि एक जगह पे बंद हो ना, चाहे जितनी खुली ढुली जगह हो, फिर भी वो अपने आप को कैदी महसूस करते हैं। और थोड़ी सी आज़ादी मिल जाने के बाद फिर ये है कि थोड़ा घूम फिर भी लेते हैं, फ्रेश हो जाते हैं, उसके बाद फिर बंद कर देते हैं।